ये दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर है जो अपने पिछवाड़े से दुश्मन की खोपड़ी फोड़ देता है। दरअसल इस बला का नाम है वॉम्बैट, जिसके ऊपर जब कोई प्रेडेटर जैसे कि कुत्ता हमला करता है तो ये भागकर तुरंत अपने बिल में घुस जाता है और अपने पिछवाड़े से बिल की एंट्रेंस को ढक लेता है। और पिछवाड़ा देखकर कुत्ते को लगता है कि आज तो हो गया जुगाड़, और फिर जैसे ही कुत्ता इसे दबोचने के लिए बिल में बने छोटे से गैप में अपनी गर्दन घुसाता है, ये अपना पिछवाड़ा हिला हिलाकर उसकी खोपड़ी फोड़ देता है, क्योंकि इनकी बम में है बहुत दम।